Jai Hind everyone. I Poonam Gupta welcome you to English class. Today I will teach you sounds of vowel I. Students, मैंने अपने पिछले वीडियो में आप लोगों को वॉवेल ए एंड ई से बने वर्ड्स को कैसे प्रोनाउंस किया जाता है बताया था। आज हम लोग वॉवेल आई से बने वर्ड्स को कैसे रीड करेंगे जानेंगे। लेट्स सी हाउ टू प्रोनाउंस साउंड ऑफ वॉवेल आई। When we get any consonant after I followed by E, then it becomes I. Students, जब किसी वर्ड में वॉवेल आई के बाद कॉन्सोनेंट और उसके बाद वॉवेल ई का यूज हो तो वहाँ पर आई का प्रोनाउंसिएशन आई की तरह ही करते हैं। लेट्स लुक एट द एग्जाम्पल ऑफ साउंड आई। स्टूडेंट्स, दिस इज अ पिक्चर ऑफ पाइप, PIPE पाइप। यहाँ पर आई वॉवेल के बाद पी कॉन्सोनेंट उसके बाद ई वॉवेल आया है, इसलिए यहाँ पर आई का प्रोनाउंसिएशन आई की तरह ही करेंगे, पाइप। स्टूडेंट्स, दिस इज़ अ पिक्चर ऑफ माइक, MIKE माइक। यहाँ पर आई वॉवेल के बाद के कॉन्सोनेंट और फिर उसके बाद ई वॉवेल का यूज हुआ है, इसलिए यहाँ पर आई का प्रोनाउंसिएशन आई की तरह ही करेंगे, माइक। द अदर साउंड ऑफ आई इज़ ई। बच्चों, आई को ई की तरह भी प्रोनाउंस किया जाता है। चलिए अब एग्जाम्पल्स को देखते हैं। स्टूडेंट्स, दिस इज़ अ पिक्चर ऑफ बिल, BILL बिल। यहाँ पर आई का प्रोनाउंसिएशन ई की तरह किया गया है, बिल। स्टूडेंट्स, दिस इज़ अ पिक्चर ऑफ हिल, HILL हिल। यहाँ पर आई का प्रोनाउंसिएशन ई की तरह किया गया है, hill. So students, try to pronounce all these words with the help of this video. Thank you.